ये B8 Pro है मेरा, 2 कोर का वायर निकालेंगे, लगभग 8 mm का वायर है, B8 Pro पे निकाल कर दिखाएंगे, इस वाले में लगाओगे। लो निकालो उसके अंदर से। जैसे माल कट रहा है ना, हल्का सा हैंडल चलाओ इसे, 0 में चलाओ इसे निकालो, इसे निकालो यहाँ पे, चलाओ इसे यहाँ से 0 से, ग्रुप में लगाना बीच में, उसके बीच में हाँ बस, ये निकल गया। छील कर देखो इसे।